नमस्कार, मैं डॉक्टर विनोद कुमार दिनकर, कल्याण होम्यो क्लिनिक जहानाबाद। दोस्तों, आज हमने वीडियो का विषय खांसी लिया है। खांसी एक रिफ्लेक्टिव एक्शन है अपर रिस्पिरेटरी या लोअर रिस्पिरेटरी ट्रैक्ट के इन्फेक्शन का। दोस्तों, गला में या लैरिंक्स में या ट्रैकियल ट्यूब में कहीं भी इन्फ्लेमेशन होता है, उसके वजह से इरिटेशन होकर के खांसी होती है, या फेफड़ा में इन्फ्लेमेशन होकर के वहाँ कफ बनता है। म्यूकस को सिक्रेट करने के लिए, बाहर निकालने के लिए एक रिफ्लेक्टिव एक्शन के रूप में खांसी होती है। खांसी मुख्यतः दो तरह का होता है, एक ड्राई कफ और एक प्रोडक्टिव कफ। ड्राई कफ बिल्कुल सूखी खांसी होती है जो अपर रिस्पिरेटरी ट्रैक्ट यानी फेरिंक्स, लैरिंक्स और ट्रैकियल ट्यूब के इन्फ्लेमेशन या ड्राइनेस की वजह से होती है। उसकी इरिटेशन की वजह से खांसी होती है। और जो प्रोडक्टिव कफ होता है वह जनरली फेफड़ा के इन्फेक्शन या इन्फ्लेमेशन से होती है, जिसमें म्यूकस बनता है और उस म्यूकस को बाहर निकालने के लिए एक रिफ्लेक्टिव एक्शन के रूप में खांसी होती है। दोस्तों, अब खांसी के कुछ खास होम्योपैथ दवाओं का हम वर्णन करने जा रहे हैं। सबसे पहले ड्राई कफ में उपयोग होने वाली दवाओं का वर्णन करेंगे। ड्राई कफ के लिए सबसे मुख्य दवा जो है वह है ड्रोसेरा। ड्रोसेरा बिल्कुल ड्राई कफ की खांसी है। इसमें गले में इन्फेक्शन की वजह से होती है। गला में खास करके लैरिंक्स में एक कुकवाहट जैसा अनुभव होती है। इसके साथ ही गला में ऐसा लगता है कि उसमें खरोच आ गया है। इसके साथ ही जो श्वास होता है, श्वास में एक दुर्गंध सा अनुभव होता है और खांसी इतना उग्र होती है कि खांसते खांसते कभी कभी उल्टी जैसा भी हो जाता है, उल्टी हो जाता है। खास करके खांसी जो होती है वह बातचीत करने पर या हंसने पर और ज्यादा होती है। यदि इस तरह का लक्षण है तो ड्रोसेरा 30 नंबर में दो दो बूंद करके सुबह शाम सेवन करेंगे। कुछ दिनों तक लगातार दवा का सेवन करने पर खांसी ठीक हो जाएगी। अगली दवा कोनियम मैक। कोनियम मैक 200 नंबर का। कोनियम का जो लक्षण है, खास करके जो खांसी होती है वह रात की होती है और रात में भी जब हम सोते हैं उस समय खांसी होती है, जिसके वजह से एक बेचैनी आ जाता है। इसके साथ ही गला में एक तेज कुकवाहट अनुभव होता है और खांसी इतना तेज होती है कि खांसते खांसते सिर दर्द होने लगता है। यदि इस तरह का लक्षण है तो कोनियम मैक 200 नंबर में दो दो बूंद करके 3 बार सेवन करेंगे। कुछ दिनों के बाद खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। अगली दवा बेलाडोना। बेलाडोना 30 नंबर का सेवन करेंगे। यह भी ड्राई स्पाज्मोडिक कफ का दवा है। इसमें भी खांसी उग्र होती है, खास करके कोई खांसी, इसको होपिंग का कफ कहते हैं, जिसमें कुत्ता भौंकने की तरह खांसी होती है और बहुत उग्र होती है। खांसी का फ्रीक्वेंसी इतना तेज होती है कि खांसते खांसते रोगी का सांस भी नहीं ले पाता, जिसकी वजह से चेहरा नीला हो जाती है। इसके साथ ही गला में जलन होती है और सफोकेशन, यानी लगता है कि सांस रुक गया, इस तरह का अनुभव होती है और खांसी रात में अधिक होती है। यदि इस तरह का लक्षण है तो बेलाडोना 30 नंबर में दो दो बूंद करके 3 बार सुबह दोपहर शाम सेवन करेंगे। कुछ दिन तक लगातार दवा सेवन करने पर खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। अगली दवा र्यूमेक्स। र्यूमेक्स 30 नंबर। रीमिक्स का भी जो खांसी होता है बिल्कुल सूखा खांसी होता है। इसमें भी गलों में कुकवाहट होती है और खांसी रात को खास करके सोने के वक्त खांसी तेज हो जाती है। इसके साथ ही खांसी की वजह से कभी कल पेशाब हो जाता है। यदि इस तरह का खांसी है तो रिमेक्स 30 नंबर में दो दो बूंद करके 4 बार सुबह दोपहर शाम रात 4 बार सेवन करेंगे। खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। अगली दवा अस्पंजिया। अस्पंजिया भी ड्राई कफ की खांसी है।
इसमें गले में एक घरघराहट जैसे लकड़ी चीरने वाली जो आरा होती है, उस लकड़ी चीरते वक़्त जो आरा से आवाज़ खड़-खड़ कर आती है, उसी तरह का आवाज़ गले से निकलते रहता है। और गर्म पेय पदार्थ पीने पर खाँसी कमती है और खाँसी के समय जब रोगी खाँसता है तो उसे ठंडा महसूस होती है। यदि इस तरह का लक्षण है तो अस्पंजिया 30 नंबर में 2-2 बूंद करके 3 बार सुबह, दोपहर, शाम सेवन करेंगे, खाँसी ठीक हो जाएगी। अगली दवा ब्राइनिया, ब्राइनिया 30 नंबर में। ब्राइनिया भी ड्राई कफ की दवा है। इसमें गले में एक सोरनेस हो जाती है और पूरा जो चेस्ट होती है, सीना होती है, जिसमें कंजेशन होती है, यानी पूरा सीना में, पूरा लंग्स में एक इन्फ्लेमेशन होती है और थोड़ा-सा भी खांसना शुरू करता है तो खांसी बढ़ना शुरू होती है और खांसते-खांसते पूरी सीना में एक दर्द होता है, अपरन की तरफ दर्द होती है और इसके साथ-साथ सिर में भी दर्द होता है। और खांसी खास करके जब सोता है या बातचीत करता है तो खांसी बढ़ जाती है। यदि इस तरह का लक्षण है तो ब्राइनिया 30 नंबर में 2-2 बूंद करके 3 बार सुबह, दोपहर, शाम सेवन करेंगे, खांसी ठीक हो जाएगी। अगली दवा कॉस्टिकम, कॉस्टिकम भी ड्राई कफ की दवा है। इसमें भी ठंडी के प्रभाव से, ठंडा मौसम, ठंडी हवा में जाने की वजह से या ठंडा पेय पदार्थ की वजह से खांसी बढ़ जाती है और खास करके शाम के वक्त खांसी अधिक होती है और इसका सबसे जो खास जो लक्षण होता है, खांसते वक्त पेशाब हो जाना। यदि इस तरह का लक्षण है तो कॉस्टिकम 200 नंबर में 2-2 बूंद करके 2 बार सुबह शाम दवा का सेवन करेंगे, खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। अगली दवा जस्टिसिया, जस्टिसिया 30 नंबर में सेवन करेंगे। इसमें ब्रोंकाइटिस हो, अस्थमा हो, निमोनिया हो या रेटलिंग यानी पूरी लंग्स में इन्फ्लेमेशन की वजह से, कफ भर जाने की वजह से खांसी होती है या कभी-काल हुपिंग खांसी भी होती है। यानी अगर देखा जाए तो जस्टिसिया में हर तरह की खांसी का सिम्पटम है। यदि हम सिम्पटम को क्लियर नहीं कर पाते हैं तो जस्टिसिया दवा का सेवन करना चाहिए। जस्टिसिया 30 नंबर में 2-2 बूंद करके 3 बार सुबह, दोपहर, शाम दवा का सेवन करेंगे, खांसी ठीक हो जाएगी। दोस्तों अब चलते हैं हम प्रोडक्टिव कफ के ऊपर, यानी जिस कफ में म्यूकस निकलता है, जिस खांसी में कफ निकलता है, उस खांसी की जो दवा है उसमें सबसे मुख्य दवा है एंटिमटार्ट। एंटिमटार्ट में पूरा जो फेफड़ा होता है म्यूकस से भरा होता है और उस म्यूकस को निकालने के लिए रोगी बहुत काफी बार-बार खांसता है, लेकिन वह म्यूकस निकल नहीं पाता है, जिसकी वजह से खांसी बहुत उग्र होती है, जिसके साथ ही सांस लेने में दिक्कत होती है और पूरे सीना में एक जलन सा महसूस होता है और खास करके जब हम खाना खाते हैं उस समय खांसी बढ़ जाती है। यदि इस तरह का लक्षण है तो एंटिमटार्ट 30 नंबर में 2-2 बूंद करके 3 बार सुबह, दोपहर, शाम सेवन करेंगे तो म्यूकस आसानी से बाहर निकल जाएगा और खांसी ठीक हो जाएगा। अगली दवा है इपिकाग। इपिकाग में पूरा जो चेस्ट है, पूरा लंग्स म्यूकस से भरा रहता है, जिसकी वजह से कंजेस्टिव हो जाता है और वह बहुत खांसता है उसे निकालने के लिए। इसके साथ ही जो उसका श्वास होता है बहुत शॉर्टनेस, बहुत हल्का-हल्का साँस चलता है और अब सफोकेशन महसूस होता है, यानी साँस रुकने जैसा महसूस होता है और जब खाँसी आती है तो खाँसी के साथ-साथ उल्टी हो जाता है। यदि खाँसी के साथ-साथ उल्टी होने की टेंडेंसी ज़्यादा हो तो इपिकाग 30 नंबर में 2-2 बूंद करके 3 बार सुबह, दोपहर, शाम सेवन करेंगे तो खाँसी ठीक हो जाएगी। अगली दवा नेट्रामिडिडिगम।
नेट्रम म्यूटिकम खास करके जो खांसी होती है, जो उसका म्यूकस होता है, जो कफ निकलता है वह सफेद होता है। इसके साथ ही उसका जो स्वाद होता है साल्टी होता है, नमकीन होता है। और जब खांसता है तो आंख से आंसू निकलने लगता है। इसके साथ ही सिर में ब्रस्टिंग पेन यानी लगता है कि सिर फट रहा है, इस तरह का सिर दर्द होता है और खांसते खांसते यूरिन हो जाता है। यदि इस तरह का लक्षण है तो नेट्राम्यूर 30 नंबर में 2-2 बूंद करके 3 बार सुबह दोपहर शाम सेवन करेंगे तो खांसी ठीक हो जाएगी। अगली दवा काली सर्प। काली सर्प 30 नंबर का सेवन करेंगे। काली सर्प में जो कफ निकलता है वह गाढ़ा और पीला कलर का होता है। इसके साथ ही पूरा जो सीना होता है, पूरा लंग्स कफ से भरा होता है, जिसके निकालने के लिए खांसी होता है। यदि इस तरह का लक्षण है तो काली सर्प 30 नंबर में 2-2 बूंद करके सुबह शाम सेवन करेंगे, खांसी ठीक हो जाएगी। अगली दवा पल्सीटीला। पल्सीटीला 30 नंबर का सेवन करेंगे। इसका जो म्यूकस होता है, कफ होता है, उसका जो रंग होता है वह हरा कलर का होता है। इसके साथ ही जब इंडोर में यानी रोगी रूम में होता है या शाम को खांसी बढ़ता है और जब वह ओपन एयर में जाता है, खुली हवा में जाता है तो खांसी आराम हो जाता है। यदि इस तरह का लक्षण है तो पल्सीटीला 30 नंबर में 2-2 बूंद करके 3 बार सेवन करेंगे, खांसी ठीक हो जाएगी। अगली दवा फॉस्फोरस। फॉस्फोरस 200 नंबर से करेंगे। फॉस्फोरस ब्रोंकाइटिस या जो कफ निकलता है, कफ से एक सड़ा हुआ दुर्गंध होता है। इसके साथ ही कफ में ब्लड का रिश्ता होता है और जो कफ कफ निकल रहा है उसका जो स्वाद होता है या तो साल्टी होता है या स्वीटिश होता है, मिठास होता है। इसके साथ ही यदि किसी तरह का गंध है, अनुभव होता है, गंध जब आता है तो खांसी होने लगता है, यानी स्ट्रॉन्ग ऑर्डर की वजह से खांसी होता हो तो फास्फोरस 200 नंबर में 2-2 बूंद शाम के शाम सेवन करेंगे तो खांसी ठीक हो जाएगी। तो दोस्तों, अब अंत में आपसे एक छोटा सा आग्रह है कि यदि अभी तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें ताकि मैं जो भी वीडियो बनाऊं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे। इसके साथ ही इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद।